किसी ने क्या खूब कहा है कि नदियों को साफ मत कीजिए, बस नदियों को गंदा मत कीजिए। नदी तो खुद ही अपने आप को साफ कर लेगी। जंगल को मत उगाइए, बस पेड़ काटना बंद कर दीजिए, जंगल खुद ब खुद बन जाएगा। शांति स्थापित मत कीजिए, बस अशांति फैलाना छोड़ दीजिए, शांति खुद अपने आप बन जाएगी। इसी तरीके से व्यवस्था मत बनाइए, व्यवस्थित रहिए, व्यवस्था खुद बन जाएगी, है ना।